बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं हूँ जानसारी और आप देख रहे हैं जानसारी फूड सीक्रेट्स। अल्लाह बरकत दे ये आपके खानों में, आपके रिज़्क में, आपके ज़ायकों में। तो आज मैं आपको बताऊँगा क्रिस्पी और क्रंची पापड़ी कैसे बनाई जाती है। अक्सर लोग ये घर पे बनाते हैं तो वो पत्थर जैसी सख्त हो जाती हैं, वो खस्ता नहीं बनती। कौन सी गलतियाँ हैं, कौन सी अंदर की बातें, सभी बताऊँगा। रमज़ान की तकरीबन कोई भी रेसिपी, चना चाट होगी, दही भल्लियाँ होगी, ये इस पापड़ी के बगैर अधूरे होते हैं और ये आप एक दफ़ा बना के पूरे महीने के लिए